नमस्कार दोस्तों, मैं शालू वर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल क्रिश टॉयज़ में। चलिए शुरू करते हैं। आज का वीडियो उन लोगों के लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट है जिन लोगों के स्मार्टफोन में अचानक से साउंड आनी बंद हो जाती है। जैसे कि कोई वीडियो प्ले करते हैं या कोई म्यूज़िक में प्ले करते हैं तो साउंड नहीं आ रही है, या फिर कॉल आने पर रिंगटोन सुनाई नहीं देती है। तो ऐसी प्रॉब्लम को आप घर बैठे कैसे सॉल्व कर सकते हैं, तो शुरू करते हैं। पहले आपको देखना होगा कि आपके स्मार्टफोन में हेडफोन का साइन दिखा रहा है कि नहीं दिखा रहा है। इस तरह का अगर हेडफोन का साइन दिखा रहा है तो इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको लेना होगा एक टूथपिक। ये हर घर में मिल जाती है आसानी से। एक टूथपिक लेना होगा, इधर से इसका शार्प एज है, इधर से पीछे से आपको इधर इसका इस्तेमाल करना है। या अगर आपके पास टूथपिक ना हो तो आप मैच स्टिक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले एक चाहिए टूथपिक। उसके पिछले भाग में आपको एक कॉटन लेना होगा साथ में। इस कॉटन का छोटा सा भाग आप ले लीजिए। तो इसको ठीक करने के लिए आपको दो चीज़ की आवश्यकता है, एक तो टूथपिक, दूसरा थोड़ा सा कॉटन। इस कॉटन को आप थोड़ा सा ऐसे फैला लीजिए। इसके बाद आप इस कॉटन को पिछले भाग में टूथपिक के ऐसे लगाकर घुमाना शुरू कर दीजिए। इसको धीरे धीरे घुमाइए और ऐसे अच्छे से इसको इस पे लपेट दीजिए। देखिए इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। ये देखिए, तो टूथपिक इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। जब ये ऐसा हो जाए तो आपको क्या करना है, आपको अपना फ़ोन लेना है और इस फ़ोन की हेडफोन जैक में, ये हेडफोन जैक जो है नीचे, इसमें आपको धीरे धीरे इसको डाल के घुमाना है, हल्के हल्के हाथ से, थोड़ा अंदर डाल के धीरे धीरे हाथ से। ज़्यादा इसमें ताकत ना लगाएं, आराम से करें और इसको ऐसे ऐसे गोल घुमाते रहें थोड़ी देर तक। और जब साफ हो जाए तो इसको आप बाहर निकाल लीजिए। ये देखिए इसमें डस्ट, इसको निकाल लीजिए। और जब आप फ़ोन को ऑन करके देखेंगे तो आप देखिएगा इसमें से वो हेडफोन का साइन हट गया है। अब इसमें कोई भी वीडियो प्ले करेंगे तो उसकी आवाज़ आपको सुनाई देगी, कोई भी म्यूज़िक प्ले करेंगे उसकी आवाज़ सुनाई देगी। कई बार लोगों के फ़ोन में अचानक से आवाज़ आनी बंद हो जाती है। तो सबसे पहले आप देखिए उसमें हेडफोन का साइन आ रहा है कि नहीं आ रहा है। यदि उसके बाद भी ना ठीक कर पाएँ तब आप किसी मोबाइल रिपेयर वाले के पास जाइएगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो कृपया कर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताएँ और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। नमस्कार।